मेरे एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया कि जब हम अपनी पार्टनर के साथ में संबंध बनाते हैं, जब बिस्तर पर अपने उस टाइम को स्पेंड कर रहे होते हैं, तो उनकी फीमेल पार्टनर के नीचे से कुछ आवाज़ आती है जब वो राउंड पे राउंड कर रहे होते हैं, जब स्पीड राउंड कर रहे होते हैं। आखिर ये आवाज़ कैसी है, उनकी फीमेल पार्टनर भी नहीं जानती है कि आखिर जब वो संबंध बना रही होती है तो वो आवाज़ क्यों आती है। आप मर्द, पुरुष, लड़के हमारा वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे होंगे, तो आपको भी कहीं ना कहीं कुछ याद आया होगा कि आपके साथ में भी कई बार ऐसा हुआ है कि जब आप राउंड करते हैं तो वहाँ से, आप समझ रहे हैं, वहाँ से आवाज़ क्यों आती है, कैसी है ये आवाज़। अक्सर फीमेल पार्टनर भी समझ नहीं पाती हैं, शर्मा जाती हैं और आपको ऐसा लगने लगता है कि आखिर ये आवाज़ कैसी, कहीं कुछ दिक्कत तो नहीं आपकी पार्टनर को, कहीं आपके संबंध बनाने का तरीका तो गलत नहीं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताऊं, ये वास्तव में एक नेचुरल चीज़ है, इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअल में इसको इंग्लिश में क्वीफिंग कहते हैं। जो महिला पार्टनर के नीचे के सामान में एक हवा फंस जाती है, जब आप राउंड पे करते हैं, राउंड स्पीड राउंड करते हैं, तभी वो हवा निकलती है, इसीलिए आवाज़ आती है। ये वास्तव में एक नेचुरल है, इससे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इससे आपके संबंध बनाने के तरीके से कोई लेना देना नहीं है, ना ही खान पान से है, ना ही आपके पार्टनर को कोई ऐसी दिक्कत परेशानी है। जब नीचे के पार्ट से ये आवाज़ आती है तो वहाँ हवा फंसी हुई होती है, बस इसलिए ये आवाज़ आती है। और अक्सर आपकी पार्टनर शर्मा जाती हैं, उनको लगता है ये आवाज़ वो तो नहीं, अब आप समझ रहे हैं। और उनके जो मेल पार्टनर हैं उनको भी लगता है कि मैंने ठीक से नहीं किया, हो सकता है नाजुक पार्ट है, कुछ दिक्कत हो सकती है। तो जैसा कि आपने सुना, इस आवाज़ को क्वीफिंग कहते हैं। अगर आप मर्द हैं, एक अच्छे हस्बैंड, आप एक अच्छे पार्टनर हैं और हमारा वीडियो देख रहे हैं और आपके साथ में ऐसी प्रॉब्लम कई बारी हुई है, तो आप अपने पार्टनर को इस वीडियो को या इस नॉलेज को उनसे शेयर कर सकते हैं, ताकि वो भी निश्चित हो जाएं कि हमें कोई दिक्कत नहीं है। ये वास्तव में एक नेचुरल है, प्राकृतिक है। तो मेरे दोस्तों, आज के हमारी इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं कल की वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।